फैसले खुद ना करो। अगर तुम्हें नजर आए ना कि आपके साथ कहीं नाइंसाफी भी हो रही है तो सारी अदालतें दुनिया में नहीं लगनी, एक क़यामत में भी लगनी है। हाँ, इमाम हसन को जहर दे दिया गया तो इमाम हुसैन कहने लगे भाई बताओ किसने दिया है। फरमाया हुसैन अगर वो नहीं जिस पर मुझे शक है तो मैं किसी आदमी का बिला वजह तुम्हें नाम क्यों बता दूं। कब फिर भाई आप इशारा तो नहीं बता दे। तो फरमाया हुसैन अगर वही है ना जिस पर मुझे शक है तो फिर भी मैंने फैसला अपने रब पे छोड़ दिया।